मोबाइल रिपेयरिंग वालों को लव लाइफ में जब कोई छोड़कर चला जाता है तो क्या उनको हर्ट फील नहीं होता क्या कभी? ना भाई, नॉट रियली। मैं सब मोबाइल रिपेयरिंग वालों को तो नहीं बता सकता, बट अपना बताता हूँ शॉर्ट में। मेरे को ये लोगों का जाना इतना हर्ट नहीं करता अभी, क्योंकि मैं ना किसी से एक्सपेक्ट ही नहीं करता कि कोई मेरे साथ लाइफ टाइम तक रहेगा। मीन्स भाई, कोई मेरे लाइफ में आता है, चाहे वो फ्रेंड हो या XYZ कोई भी हो, मैं पहले दिन से ये एक्सपेक्ट करके चलता हूँ कि ये कुछ ही दिन मेरे साथ रहेगा। एंड जब वो इंसान कुछ दिन के बाद मेरे को छोड़कर जाता है तो मैं इतना सरप्राइज फील नहीं करता, क्योंकि मेरे को पहले दिन से ही पता था कि ये होने वाला है। तो मेरे को हर्ट वर्ट फील नहीं होता। मतलब होता है, पता है कब होता है? जब CPU रैम को रिवॉल्व करने के टाइम पे उसके पॉइंट उखड़ जाते हैं ना भाई, जब उसका ट्रैक उखड़ जाता है ना, तो सीरियसली बता रहा हूँ, इतना ज्यादा हर्ट फील होता है ना भाई, अंदर से क्या बताऊं मैं तुम्हें। कमेंट में बताना यार किस किस के साथ में ऐसा होता है।